बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, स्टार्ट करते हैं जो पेपर आपने भेजा हुआ उससे। क्लार्क रीड्स द एड इन द न्यूज़पेपर इन विच क्ले हैज रिक्वेस्टेड हिज फादर टू कम बैक। जी इसमें गलती बतानी है जी, कौन सी? हाँ भाई, कौन सी गलती है? इसमें एन एड होगा इन द न्यूज़पेपर, और उसके बाद क्योंकि जब पहली दफा जिक्र करेंगे तो क्या होगा, एन एड होगा इन विच क्ले हैज रिक्वेस्टेड हिज फादर टू कम बैक, देन क्लार्क डिसाइड टू गो बैक टू हिज होम। मैरीज फिलोसफी इज टेक इट इजी। टेक इट इजी को आपने इन्वर्टेड कॉमास में बंद करना है। इट ब्रिंग्स हैप्पीनेस इन लाइफ, मोर ओवर इट ब्रिंग्स सेटिस्फेक्शन एंड फिनिशेस ह्यूमन मटेरियलिज्म। क्रेटन ये सीक है, इसमें सिर्फ टेक इजी को इन्वर्टेड कॉमा बंद करना है। क्रेटन हैड इम्प्रेसिव मॉरल्स, ही डिडंट लाइक वायलेंस लाइक अर्थन पीपल, ही वाज पीस लविंग, ही डिडंट हार्म पावर्स इन स्पाइट ऑफ देयर इल बिहेवियर। तो ये भी ठीक है। इसके बाद है इट ऑलवेज everything it finishes creating. Our sound is look like, nahi hoga, our sound looks like the blowing wind over dry grass, nahi through dry grass hoga, and the sound produced by moving rat over the broken glass. Our conversations are meaningless and purposeless. Our conversation laga le and actions are meaningless and purposeless. The life becomes poor if it is full of cares. We can't enjoy the beauty around us because we have no time to enjoy the natural beauty. जी ये तो हो गया। उसके बाद अगला सवाल है। They have built up the new economy out of ashes. The troubles and pains have made them strong. चलें, ये ठीक हो गया। बल्कि ये ज़्यादा बेहतर है कि इसको पास्ट में लिखें, क्योंकि ये पास्ट का एक वाक्य है। This poem shows the importance of time. Everything happens at its specific time. Nothing like death, life, happiness, sorrow, making and breaking can happen before or after the specific time. ठीक हो गया जी। The fruits are arranged in a pyramid shape. They look like cannon balls to the poet. Mazid laga le ke because he is afraid ya worried hai, dara hua hai. Uske baad hai, it was 11 o'clock at night when the boy tried to snatch the purse of the woman. She was alone on the road. She was coming from the from his job. Nahi hoga, kya hona chahiye? Kaam? Amazon virus can be very dangerous for earthen people. It can destroy their identities. It can make them dark, thin, smart, and healthy. ठीक हो गया जी। The old man took steep. Darthan आएगा और Ebert आएगा। नहीं, वो earthen people, Darthan people ठीक है। Earthen जो है ना वो proper noun नहीं है, इसको ये common लेंगे। Earthen. The old man, हाँ जी, छोटे। The old man took steep paths to check his fitness and health. As he was ill, he wanted to check whether he was getting better from time to time. Getting better time to time होगा, from लिखने की जरूरत नहीं है यहाँ पे। के बाद अगला वाला पेपर है जी। Banana saw Hubert picking up something from the ground. He considered that it was the lost pocketbook of Mr. James. जी को गलती है इसमें। Clear है? Yes. The condition of the trees was not good. The locust had destroyed the tree. और उसके बाद है, the trees were loaded and bent with the locust. जी को गया जी। Della sold her hair to buy a gift for her husband. Moreover, she had not enough money to buy a gift. और यहाँ पे क्या गलती है जी? That's why she sold her hair. To
टू बाय द गिफ्ट, एक बार गिफ्ट आ गया तो फिर नेक्स्ट द गिफ्ट आएगा जी, नेक्स्ट वाला जो ना द गिफ्ट होगा, और उसके बाद अब यहाँ पे आ गिफ्ट के बाद क्या होगा, दैट्स व्हाई जब शुरू करेंगे तो फुल स्टॉप लगा के शुरू करेंगे, तो दैट्स व्हाई क्या होना चाहिए, कैपिटलाइज कैपिटलाइज ओके। उसके बाद है जी नेक्स्ट पेपर है, Stratton proves his extraordinary powers by making an invisible wall around him and his spaceship. Moreover, by reading General Parr's mind without using any instrument. क्या गलती है जी? Parr's के साथ apostrophe नहीं आएगी. Yes. Apostrophe नहीं आएगी और सिर्फ आगे लगाना है, इसके बाद लगाना है और इसके अलावा. General. आप देखिए मोर ओवर बाय रीडिंग है, तो यहाँ पे पिछले सेंटेंस के साथ उसने मिलाया नहीं इसको, उसने क्या होगा ये चूंकि फ्रेज लगा रहा है ना बाय क्या होगा रीडिंग होगा, तो ये इसके किसके साथ लगना चाहिए, एंड बाय रीडिंग जनरल पार्स माइंड विदाउट यूजिंग एनी इंस्ट्रूमेंट, तो ये पिछले सेंटेंस के साथ ज्वाइन कर रहा है कर रही है, बाय मेकिंग है और एंड क्या होगा रीडिंग होगा या बाय रीडिंग, ये अकेली फ्रेज नहीं लिखी जा सकती, इसने अकेला अकेली फ्रेज लिख दी है बाय रीडिंग। द पर्पस ऑफ क्रेटन विजिट इज टू स्टडी अबाउट, स्टडी लगाना है, स्टडी बस स्टडी द ह्यूमन सिविलाइजेशन लगाने की जरूरत नहीं, मोर ओवर ही इज मच इंप्रेस्ड बाय देयर क्वालिटी ऑफ इमोशंस, ही वांट्स टू स्टडी अबाउट देयर इमोशंस जी, कोई गलती जी किलर है? Yes. Okay. उसके बाद है Clay's father is a poor man. He is unable to run his family. He writes enough on the kitchen wall one day and goes away without telling anybody. ठीक है. Inhabitants of Oakleby see a very poor. Only enough is enough. कैपिटलाइज हो गए हैं ठीक है सी, नहीं वो जिस तरह से है वो लिखा हुआ उसको जो ना वो वैसे लिखा हुआ है उसमें भी बुक में वैसे लिखते हैं क्योंकि सेम टू सेम एक्सप्रेशन देते हैं ना। अच्छा उसके बाद है जी द इनहैबिटेंट्स ऑफ ओके बाय द सी आर वेरी पुअर, ओनली अ फ्यू पीपल गेट गुड जॉब्स और फॉर ओनली वन आर टू मंथ्स सम पीपल गेट पेंशन, नो वन इज रिच इन द टाउन। ठीक हो गया जी, इसमें कोई कंफ्यूजन? नो। वायलेंस इज वेरी डिस्ट्रक्टिव इन लाइफ बिकॉज इट चेंजेस द लाइफ कंप्लीटली, यहाँ पे हाँ चले कंप्लीटली, और उसके बाद Norma received the message of death of her husband. Someone had pushed Arthur in front of the train. गलती बताएं जी कौन सी? Arthur का A बढ़ाएगा। A बढ़ाएगा क्योंकि प्रॉपर्टी। Yeah? After death of her husband. Received the message of the death. The message of death होगा। See the message of the death of her husband. यार हस्बैंड से डेथ कर लो, इतने ऑफ लगाने की जरूरत नहीं। The hot wind in the day and fog at night had flaked away, peeled away the house. The board were deformed. गलती बताएं जी क्या होगी? And peeled away. And peeled away होगा। Join कर रहे हैं, तो उसके साथ कोई ना कोई कनेक्शन होना चाहिए। The woman worked in a hotel beauty shop. Different kinds of people visited the shop. It remained open till late at night. क्लियर है? यस सर। ओके। ये और किसी ने भेजा है जी पेपर? पेपर तो ये खत्म हो गया। अच्छा जब मैं निकाल रहा हूँ क्या नाम है? आज पेपर
देखते जाइएगा जी कौन सा हमने पढ़ लिया था, पेपर सॉल्व कर लिया था। ये वाला हो गया था फ्लेक अवे वाला, हो गया था ये, और ये वाला ये भी हो गया था। इतने तीन पेपर हो गया ना हमारे। When they finished eating, she got up. हाँ, ये भी हो गया था। यही वाला कर रहे हैं। ये वाला हो गया था? हो गया था। और इसका सब्जेक्ट भी हो गया था। ये देखिए ये वाला, ये भी हो गया ना ये? Yes, yes. चलें जी अब मेरा ख्याल है ये वाला नहीं। नजर आ रहा है पेपर? Reliability. Applause. Appreciation. और क्या होगा? Approached. Reached होगा. Exit. Reached. Exit goes out. Exit क्या होगा? Goes out. उसके बाद invading. Merriment. Happiness. Hollowman. Superficial होगा क्योंकि ये खोखला आदमी करते हैं। Erect. Straight. कौन सा स्पेशल ट्री था जो फाउंड हुआ ओल्ड मैन से? कॉफी ट्री था। बिटरिंग ने क्या महसूस किया? अटैक ऑन द अर्थ। What did Hubert feel? Shame and disgrace. Shame and disgrace to his self-esteem. Shame and disgrace to his self-esteem. उसके बाद है where did the spaceship land? Rose garden. Grayley क्या लिए हुए थे? Sea water bottle. उसके बाद somebody steals your car. Will steal. क्यों आएगा? First condition है जी, फर्स्ट कंडीशन है तो समबडी इफ यू लीव में प्रेजेंट है तो मेन में फ्यूचर आ जाएगा, विल स्टील होगा। शाबाश। ही लॉफ्स वर होगा एज इफ ही वर मैड। सब्जेक्टिव सिचुएशन में वर लगाते हैं। उसके बाद अनवर हैज बीन रीडिंग क्यों? क्योंकि सिंस फार है और सिंस फार के साथ टाइम आ जाए तो वहां पे हम क्या लगाते हैं? वहां पे परफेक्ट टेंस लगाते हैं। आई ओपन्ड होगा क्यों? ओपन्ड लास्ट मंथ पास इंडेफिनेटर। वर्क हार्ड लेस्ट यू शुड फेल हो गया। उसके बाद है What did Mr. Jones ask the boy to do to look presentable? क्या कहा था? To comb his hair, to wash his face. ठीक है। Basically presentable के लिए कहा था। आप मज़ीद add up कर सकते हैं कि and wash his face. Reasons क्या थी unrest की Negroes के दर? Negroes क्यों परेशान थे? क्यों उसको unrest थे? Unrest का मतलब होता है परेशान होना।
क्योंकि उन्हें इक्वल राइट्स नहीं थे दिए जा रहे इक्वल राइट्स नहीं थे और एक पॉइंट हो गया सोशल डिस्क्रिमिनेशन उसके अलावा उनको जेलों में जेल में डाल दिया जाता था डाला जाता था और जी और था बस उनको डिस्क्रिमिनेशन जनाब के साथ सलूक किया जाता था इनफीरियर समझा जाता था पुअर डेवलपिंग में रहने पे मजबूर थे वो वगैरह उसके बाद है गॉर्जियस ने अपना एम कैसे हासिल किया बस टेकिंग टू इट एंड डूइंग हार्ड उसके साथ गेटिंग इनटू पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स और वर्किंग हार्ड कितने साल के लिए मोर देन 68 जी नॉर्मा ने क्या फील किया न्यूज़ ऑफ एक्सीडेंट शी वाज शॉक्ड एंड सैड शी लॉस्ट हर सेंसेस सम टाइम लॉस्ट सेंसेस होगी और एंड शी कुड नॉट वॉक एंड वॉक प्रॉपर्ली या शी वाज नॉट वॉकिंग नंबली और उसके अलावा शी कुडंट ब्रीथ उसने सारे मामले को शेकिंग शेकिंग कर रही थी अपने हेड को क्या कर रही थी वो शेक कर रही थी क्लियर हो गया जी जी yeah. how did the old man plan to live larger longer होना चाहिए था क्यों जनाब ज्यादा टाइम तक उसने रहने का कैसे प्लान किया जी भी कैसे प्लान किया उसने by working hard working hard और उसने स्टीप लंबे और आसान रास्ते बनाए थे पहले एक चंद एक पॉइंट दो तीन पॉइंट आप ऐड कर सकते हैं कि बाय लीडिंग अ क्या होगा टफ लाइफ उसके बाद क्या होगा क्लाइंबिंग अप द माउंटेन थ्रू स्टीपर पाथ से साथ और उसके अलावा क्या होगा आप कह लें बाय यूजिंग ए स्ट्रॉन्ग विल पावर अपने स्ट्रॉन्ग विल पावर को इस्तेमाल करते हो तीन पॉइंट क्लियर हो गए हाउ मच डिड डेला सेव फॉर क्रिसमस क्रिसमस के लिए कितने पैसे बचाए $1.87 और कैसे बचाए उसने थोड़े करके उसके बाद है डेला ने कितने खर्च किए गोल्ड वॉच है $21 किस तरह से हासिल किया उसने अपने बाल बेच के $20 अपने बाल बेच कर भाई उसने क्या किस कहाँ से पकड़ा था उसे पकड़कर उसको फोर्स किया उसके बाद है हाउ वाज द ट्रीटमेंट ऑफ पीपल विद द क्वैक जी लोगों ने क्या सलूक किया उसके साथ जब बूढ़ी औरत की कब्र खोदने के लिए कहा उसे लोगों ने उसको कब्र खोदने में मजबूर किया कब्र खोदने पे मजबूर किया फिर उसके बाद उसको मारा और भगा दिया उसे मारा और फिर उसे निकाल दिया दो सेंटेंस ऐड करने हैं जी आपने जनरल पास के बाद वो एक एम्बिशियस पर्सन था और विग्रेस प्रोडक्ट ऑफ आर्मी नेशनल गार्ड्स और दूसरा वो अपने प्रमोशन ही वांटेड टू गेट प्रमोशन हां प्रमोशन हासिल करना चाहता था और तीसरा एक और ऐड कर ले
opposite to cretin opposite to cretin keh le ya wo human ambitiousness ko represent karta hai theek hai ji judge kis tarah ka apple garth kis tarah ka judge hai oh he just the sheep and जी बच्चों किस तरह का जज है एप्पल गार्ड इसने डॉग्स को जज किया था वो एनिमल मतलब का किसी कोर्ट वगैरह में जी डॉग कोर्ट जज नहीं था किसी कोर्ट वगैरह में जज नहीं इसने डॉग्स को जज किया और एनिमल फेयर में एक दफा उसने एनिमल्स को क्या किया था जज किया जी किस तरह से गर्ल आइडेंटिफाई करती है एक्चुअल किलर जब उसने फर्स्ट मैन के हाथ में अपनी फ्लैशलाइट देखी थी जब फ्लैशलाइट फर्स्ट मैन के हाथ में देखी जी सर उसके बाद है क्या होता है कार ऑफ द गर्ल उसके साथ रन आउट ऑफ गैस उसकी गैस उसकी गैस खत्म होगी और उसके बाद फिर वो नीचे उतर के चल बार्बर शॉप कहाँ पे सिचुएटेड ओके बाय द सी कैलिफोर्निया बाय द सी में कैलिफोर्निया में पॉपुलेशन 909 कैलिफोर्निया 9 उसके बाद है ओके बाय द सी कैलिफोर्निया उसके बाद है जी क्ले को मनी की क्यों जरूरत है दो वजहें बता क्योंकि उसका बाप का शौक था लगेगा तब उसने ऐड ऐड देना चाहता था और अपने बाप को घर मिलाना था अपनी मां के लिए भी गिफ्ट लेना था भाई को अपने बाप को बुलाने के लिए और दूसरा और पार्ट क्या था मां के लिए मां के लिए गिफ्ट भी खरीदना था जी शाबाश अगला सवाल अगला क्या था मिस मैकुचियन व्हाई वाज इट प्रज्यूम दैट मिस मैकुचियन विल नॉट लास्ट एज अ टीचर क्यों सोच लिया गया ऐसा क्या सोच लिया क्या स्ट्रिक्ट नहीं थी तो बच्चों से कंट्रोल नहीं थे होते वो एक तो यंग थी और उसके अलावा दूसरा जी और उसकी लुक नहीं थी ऐसी वो बच्चे उसको सीरियसली नहीं लेते थे और एक तो क्या यूज करता है प्रेटी जो ना वो यंग गर्ल थी और बच्चे उसको सीरियस नहीं लेते थे इसलिए वो कहता है कि ये एक हफ्ता भी एक महीना भी नहीं ठहरेगी या एज अ लॉन्ग टाइम नहीं ठहरेगी हु सेड द फॉलोइंग वर्ड्स ऑन व्हाट ओकेजन एट सेम टाइम आई हैव फीलिंग आई ऑट टू स्टे किसने कहा था राइटर ने कहा था ये राइटर ने कहा किस कैरेक्टर ने कहा मिस मैकुचियन ने कहा था उसके हैरी को मिस मैकुचियन ने कहा था और किस मौके पर एंड व्हाट टू गेम दो हिस्से हैरी से जब वो हैरी से बात कर रही थी कि ये यहाँ रहना चाहिए या नहीं किचन पे जब उसे वो हैरी से बात कर रही थी और हैरी से मशवरा ले रही थी किसके बारे में या उसे मशवरा ले रही थी कि उसे स्टे करना चाहिए या नहीं करना ठीक हो गया किसको हॉलोमैन कहा गया ठीक है देखिए इस तरह के सवाल भी आ जाते हैं असल में चीज है आपको राइटिंग प्रैक्टिस की एक्सरसाइज का ठीक है तो अब बच्चे आपके साथ बाकी लोग शेयर कर रहे हैं तो जिनको मसला था या बल्कि खुद मसला बनाया हुआ था वो कोई कर रहे हैं इससे बेनिफिट ले रहे हैं या नहीं आपकी बात होती होगी अपने फेलोज के साथ क्यों भाई आवाज आ रही है मेरी आ रही है जी मैंने कहा शेयर करते हैं बाकी लोग इसको बाकी लोगों को आवाज नहीं जा रही अच्छा जी चलें आगे देखते हैं व्हाट आर द फीलिंग्स ऑफ द पोएट ऑन द डेथ ऑफ हिज अच्छा कौन हॉलोमैन कौन से हैं किसको कहते हैं मॉडर्न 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 पीपल को मॉडर्न जी
उसके बाद क्योंकि वो क्या है, क्यों कहता है वो? Spiritually void है और उनके accent और conversation meaningless और fruitless है. ये crux है ये word का, fruitless and meaningless. उसके बाद है feeling of void क्या है, death of his neighbor. Helpless है. वो उसके बगैर रह नहीं सकता और उसको कोई भी समझ नहीं आ रही कि वो what should I do, oh God, aghast, कि वो परेशान है कि वो क्या करे. ठीक है जी. उसके बाद है उसके बगैर रहना. Personification poem Lizer में कौन सी है? Beauty. He has been personified. जी, ब्यूटी को पर्सोनिफाई, ब्यूटी को पर्सोनिफाई जो ना वो किया है और उसको क्या नाम दिया है, स्माइल. कौन कौन से वर्ड समझ, स्माइल, उसके बाद डांसिंग ब्यूटी और उसके बाद जो प्रोनाउन इस्तेमाल कर रहा है कौन से, फेमिनिन प्रोनाउन इस्तेमाल कर. हाउ वाज सिंधी वुमन वॉकिंग इन द बाजार, कैसे चल रही है? स्मूथली. और वो अपने हेड सर पे और क्या होगा, सिद्धी वमन अपने सर पे झाड़ू उठाई हुई थी और कैसे चल रही थी वो, कॉन्फिडेंटली स्ट्रेट. How many young one of a sparrow are to fed? कितने young को? 10. जी, उसके बाद है जी, अब आ गया जी, हो गया इसे. हाँ, इकबाल miserable condition के बारे में क्या बताते हैं? चार चीजें हैं. कौन कौन? उनका फेथ जो है वो वीक हो गया है. उसके अलावा फीलिंग्स भी सुपरफिशियल है कि प्रेयर्स सुपरफिशियल फीलिंग्स है और पैशन नहीं है उनमें. डिवाइडेड रैंक्स हैं यानी आपस में यूनाइटेड नहीं है. उसके बाद सुपरफिशियल फीलिंग्स हैं, उनकी कोल्ड प्रेयर्स हैं और उनका ईमान जो है वो क्या है, कमजोर है. ये चार किस्म की उसने डिस्क्रिप्शन दी है. ये लेटर वगैरह को भी पढ़ लिया करो कौन से हैं, पेयर ऑफ वर्ड्स भी अगर कोई कंफ्यूजन हो तो फिर पूछ लिया. पैराग्राफ जी आपने ये करना है. इसमें अगले ऑब्जेक्टिव पे चलते हैं, अभी हमारे पास 9 मिनट पड़े हुए हैं जी. अप्लॉस clapping हो गया. Species kind हो गया. Pop down stream stream बाहर निकलना. Flushed reddened inconvenience trouble velo screen shining नहीं roll हो गया. रोल होगा ये नहीं, घूमना है ना, फिरना घूमना है, मूव करना है. उसके बाद लार्ज हार्टेड जेनरस हो जाएगा. हार्मनी सिंगल टायरेंट रूरल रूलर. उसके बाद कोलोसल वेग ह्यूज. उसके बाद है जी ओल्ड मैन ने क्या किया फॉकर नाइफ के साथ. अविस्प ऑफ एल्फा हो गया जी. एट एनी मोमेंट मर्सनेयर क्या कर सकती है, ड्राई सोल. वुमन क्या कैरी किए हुए थी, लार्ज पर्स. ग्रेट थ्रोन रूम किसमें चेंज हो गया था,
जिम्नेजियम में स्टीवर्ड ने क्या निकाला अपने पॉकेट से? एनवेलप। ही जी क्या आएगा? वेंट। कौन सा इंडिकेटर है? 5 minutes ago. ago. जी अगले में क्या आएगा? वर्क हार्ड। शुड फेल। शुड फेल। लेस टेस्ट के बाद हम शुड के बाद नेगेटिव लगाएंगे कि नहीं लगाएंगे? नहीं नहीं नेगेटिव नहीं लगाएंगे। नेगेटिव नहीं लगाएंगे। ट्रेन डेस्टिनेशन विल हैव रीच्ड। विल हैव रीच्ड। जी विल हैव रीच्ड। टिल नाउ के साथ विल हैव रीच्ड क्यों लगाया? अब तक के जो है अब तक के रेफरेंस से वो एक्शन है हम सपोज कर रहे हैं कि तब तक काम कंप्लीट हो गया। उसके बाद आई हियर सिंस 1980 हैव बीन सिंस बार आ गया पहले पढ़ा। मनी मेक्स द मेयर गो। क्लियर हो गया जी? यस। आज के लिए मेरा ख्याल इतना ही काफी है। ये आगे पढ़ ले अभी वैसे 6 मिनट पड़ा हुआ। चले आगे पढ़ लेते हैं। जी नॉर्मा ने क्या रिसीव किया जी मैसेज? डेथ ऑफ हस्बैंड और मजीद उसके बारे में क्या? एक्सीडेंट। समवन हैड पुश्ड आर्थर इन फ्रंट ऑफ द ट्रेन। किसी ने उसे धक्का दे दिया। हैरी क्यों जाना चाहता था आर्थर पे? क्योंकि मार्च का क्लाइमेट जो है वो बहुत ज्यादा मार्च का क्लाइमेट जो है वो बहुत ज्यादा हार्श था। हार्श था ताकि वो नए नुकसान पे जी। उसके बाद है जी चेंज हो जाएंगे उसको खतरा था वो चेंज हो जाए। उसके बाद है पीपल क्यों फन किया ह्यूबर्ट के नसेंस? क्योंकि मिस्टर मनाना जिन्होंने उस पे एक तो इल्जाम लगाया था मनाना ने जो कि वेल्दी मैन था और क्रेडिट वाला आदमी था और दूसरा क्या था लोगों ने उस पे इतबार नहीं किया और उसको क्या कहा? झूठा कहा। इसलिए वो फन किया उस पे यकीन करने को तैयार नहीं। आसमान की तरफ क्यों देखा और मुस्कुराया था? अल्लाह के इंसाफ के लिए वो उसने आसमान की तरफ देखा था। हाँ अल्लाह के इंसाफ के लिए और इंसाफ और मुस्कुराया वो तंजिया तौर पे था। तंजिया तौर पे मुस्कुराया पेरेंट्स माँ बाप की सेल्फिशनेस। कंडीशन क्या थी लैंड की जब लुकस जो है मूव हुए साउथ? वो खाली हो चुका था सब कुछ खा चुके थे वो हर चीज डेवास्टेटेड थी। हर चीज जो है ना वो तबाह बर्बाद हो चुकी थी। फसलें चट हो गई थी और क्या होगा ये उसकी कंडीशन थी। और लुकस जो है ना हर तरफ क्या थे क्रॉल कर रहे। डेला ने अपने बाल क्यों बेचे ये भी सवाल हुआ है। जी मौलवी अपीयरेंस स्टोरी में गॉड बी प्रेज्ड के बारे में उसके अपीयरेंस पे नोट कैसा था जी? पहला पॉइंट वो हेल्थी था। हां ही हैड स्लाइटली बल्जिंग आईज। बल्जिंग आईज एंड और वेयरिंग अ टर्बन पहनी होती थी। टर्बन ऑन हिज हेड समटाइम्स हैविंग अ स्टिक इन हैंड। उसकी उंगलियों में रिंग्स भी होती थी। रिंग्स होती थी और हाथ में वॉकिंग स्टिक। हाथ में एक वॉकिंग स्टिक। ये सभी को आप इकट्ठा लिख सकते हैं। ही हैड वॉकिंग स्टिक इन हिज हैंड्स टर्बन अ टर्बन ऑन हिज हेड। इस तरह से आप हेड के साथ भी लगा सकते हैं। क्लियर हो गया? उसके बाद है अगला है व्हाट डज द आर्थर लाइक अबाउट क्रिसमस? क्या पसंद करता है? क्योंकि तमाम लोग जो हैं वो अच्छे काम करते हैं। तमाम लोग अच्छे काम करते हैं और वो जेनरस हो जाते हैं। सारे लोग जेनरस हो जाते हैं और क्या होता है दूसरों की मदद करते हैं। एक दूसरे की मदद करते हैं और गुड जो है वो क्या है गुड सेंटीमेंट को वो प्रीच करते हैं। उसके बाद है निग्रोस की डिसकंटेंटमेंट क्या थी? वही जो भी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ी आज के लेक्चर में। जी फर्स्ट मैन से क्यों लड़की ने कहा हेल्प करने के लिए?
क्योंकि वही था एक वो वहां पे मजबूत था वहां पे था और खुद को उसे लगा था कि इसकी मदद की वजह से जी एक तो उससे एक ही बंदा मौजूद था और पीछे कातिल लगा हुआ था इसलिए उसने उसकी जनाब मदद मांगी थी। ठीक हो गया जी। उसके बाद अगला जी कंडीशन क्या थी वेदर की? अनप्लेजेंट और they are immortal, they can fly in the spaces. They are immortal, they can fly in spaceship, they can read the human mind. They can observe the whole universe through monitors. Through monitors. जी impressive कैसे थे moral of Creator? वो violence के against था, वो peace loving था, वो earth को एक peaceful place में change करना चाहता था. Peaceful बनाना चाहता था. Good. जी और वो अपनी पार को लोगों को नुकसान पहुंचाने के लिए यूज नहीं करता था। ठीक है। थीम ऑफ स्टडी क्या था? क्या उसका आइडिया या क्या जिस्ट क्या था? क्रक्स क्या था? वो ह्यूमन सिविलाइजेशन और ह्यूमन इमोशंस को स्टडी करना चाहता था। ह्यूमन इंटरेस्टेड था ह्यूमन इमोशंस में। ठीक है। और उसमें खुद में इमोशंस नहीं थे तो वो बहुत इंटरेस्टेड था ह्यूमन इमोशंस में तो इस वजह से स्टडी करना चाहता था और साथ में वो अर्थ को एक पीसफुल प्लेस में भी चेंज करना चाहता था। ठीक हो गया। उसके बाद है हाउ मच डस हैरी चार्ज फॉर द हेयर कट? कितने $1 जी। उसके बाद है नीड मनी अभी हो गया है और व्हाट डज वर्क द मैन डू? क्या करता है वो? मैन राइटर है और वो क्या होगा जहां पे भी जाता है कुछ ना कुछ दे के उस पे वो लिख देता है। ये तो था आज का लेक्चर बच्चों। चल इंशाल्लाह आगे पढ़ेंगे जितना हो सके।